हमारे सेंटर में काफी बच्चे आते हैं, काफी पेरेंट्स आते हैं उनको लेके हियरिंग की जांच करवाने के लिए। उनकी हम जांच करते हैं और उस दौरान हम लोग बहुत सारी समस्याएं फेस करते हैं। जो बच्चे हियरिंग एड नहीं ले पाते हैं, जो सक्षम नहीं होते हैं, जो पेरेंट्स जो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं हियरिंग एड, उनको हम नोएडा भेजते हैं, जहाँ पे उनको हियरिंग एड उपलब्ध होता है, जहाँ पे उनको हियरिंग एड फ्री में मिलता है और वो हियरिंग एड लगा सकते हैं। बहुत अच्छा। अनन्या हमारे यहाँ ऑडियोलॉजिस्ट है, उन्होंने बताया कि हम हियरिंग एड को कैसे प्राप्त करें। तो बेसिकली ये हमारे यहाँ ऑडियोलॉजिस्ट हैं और वो जो भी पर्सन्स आते हैं, बच्चे आते हैं, उनका वो हियरिंग टेस्ट करते हैं और हियरिंग टेस्ट करने के बाद कई पेरेंट्स जो है उनको एफर्ट कर पाना बहुत मुश्किल होता है। वो कई जगह ऐसे जगह से आते हैं जिनके पास खाने को भी नहीं है और बच्चे को पढ़ाने तक में बड़ा अजीब सा लगता है कि हम लोग करें तो क्या करें। गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसी स्कीम नहीं है कि बच्चे को जो है उसके लिए बढ़िया से बढ़िया हियरिंग एड उसको सेवाएं हम दे सके, क्योंकि हमारे पास जो आते हैं वो सभी प्राइवेट हियरिंग एड होते हैं। लेकिन गवर्नमेंट की भी जो है हियरिंग एड प्रोवाइड करती है, उसके लिए अलिया वर्जन नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हियरिंग हैंडीकैप्ड के लिए जो है वो हमारा नोएडा में जो है ये संस्था काम करती है, जो बच्चों को और बड़ों को हियरिंग एड फ्री प्रोवाइड करते हैं। ये बड़ा ही अद्भुत सेवा है NIHS का, जो वो सेवाएं दे रहे हैं। उसके लिए आपको उनका जो है एक इनकम सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा और बच्चे का जो आधार कार्ड है वो सब आप दे करके, वहाँ का जो आप गूगल से सर्च करके वहाँ पर आप फ़ोन नंबर यूज कर सकते हैं और उस पर जो है आप अपना अपॉइंटमेंट वहाँ ले करके आप हियरिंग एड वहाँ से रिसीव कर सकते हैं। और हियरिंग एड जैसे ही वहाँ मिल जाता है, मिल जाने के बाद हम लोग यहाँ पे जो है बच्चे का स्पीच थेरेपी स्टार्ट कर देते हैं, जिससे कि कोई बच्चा छूट नहीं जाता है और हम सभी बच्चों को हियरिंग एड के साथ में बच्चों का स्पीच डेवलप करते हैं। थैंक यू।